दोस्तों आज हम बात करेंगे तोता के बारे में। तो तोता का जो कलर होता है वो ग्रीन कलर का होता है हल्का। इसकी जो चोंच होती है वो रेड कलर की होती है और इसकी जो गर्दन है वो 90 डिग्री यानी 90 डिग्री में रोटेट करता रहता है। और सबसे ज़्यादा तोता जो है वो पेड़ पे पाए जाते हैं और तोते जो पालने के वो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आपने देखा होगा कि कई सारे लोग तोते को घर में पालते हैं, तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं घर में पालने के। इसको दाना खिलाने के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, मतलब शरीर में सुख की प्राप्ति होती है। और भी तोता रखने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। और तोते की खास बात यह है कि ये इंसान की तरह बोलता है।